हेलो गाइस, देखो इसका आवाज़ देखो। ये है तो डॉगी पर पूरा बिल्ली जैसे आवाज़ निकाल रहा है। बेचारा गिर भी गया था। मैं थोड़ी देर के लिए बाहर उतरी थी गाड़ी से, तो इसको बहुत ज़्यादा शोर मचाना था। इधर से उधर, उधर से इधर, भाई क्या ही बताओ। इतना कूद रहा था ना ये, रैबिट के जैसे इधर से उधर कूदे जा रहा था। मैं जस्ट देखो थोड़ी देर के लिए बाहर गई थी, मेरे आने तक तो बहुत ज़्यादा शोर मचाया इसने, बहुत ज़्यादा परेशान किया इसने सबको। बट ये बहुत ज़्यादा क्यूट दिख रहा था क्योंकि नहला के लाए थे एंड बहुत ज़्यादा प्यारा दिख रहा था ये आज।